तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं मेरे पीछे हमारा पोल्ट्री शेड का काम जो है लगभग कंप्लीट हो चुका है और अभी अभी हमने निप्पल सिस्टम इंस्टॉलेशन का काम फाइनल करा है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। और उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट काम है वो फीडर्स इंस्टॉलेशन का है। जैसे ही सारा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद फिर हमारा जो काम रहेगा बर्ड्स प्लेस करने का ही रह जाएगा। तो मैंने आपसे पहले भी एक शॉर्ट वीडियो के अंदर बताया हुआ है कि जल्दी मैं एक फुल वीडियो अपलोड करने वाला हूँ जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ पोल्ट्री शेड के बनाने में टोटल कितना खर्च आया है, निप्पल सिस्टम में, इक्विपमेंट्स में, टोटल लेबर कॉस्ट, सीमेंट की चादरें हो गई, लोहा हो गया, साइड की जाली हो गई, ये सारी चीज़ों में टोटल कितना खर्चा है। इसको मैं फुल वीडियो अपलोड करने वाला हूँ।